इस हीलिंग एनर्जी सर्कल का प्रिंट आउट निकलवाकर लैमिनेट करा ले ताकि ये खराब ना हो। अपने रोग या समस्या से संबंधित सर्कल पर पानी से भरा प्लास्टिक, कांच, स्टील या पेपर का ग्लास रखें। 15 सेकंड के बाद से दिन भर एक एक घूंट करके पानी पीते रहें और गिलास खाली होने पर उसमें और पानी भरते रहें। समस्या ठीक होने तक यह उपाय करते रहें। ये हीलिंग सर्कल्स बच्चे, वृद्ध, स्त्री पुरुष, हर आयु, धर्म, हर स्थान के लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। रेकी हीलिंग से इसका कोई संबंध नहीं है, इसलिए बिना रेकी सीखे लोग भी इनका पूरा लाभ उठा सकते हैं। इन्हें सिर्फ प्रिंट आउट से ही निकालकर इस्तेमाल किया जा सकता है। ये बनाए नहीं जा सकते क्योंकि इन्हें सिद्ध किया गया है। एक बार में अपने रोग के अनुसार जितने चाहे एनर्जी सर्कल्स का उपयोग किया जा सकता है।